हेलो, कैसे हो आप सब? मुझे पता है आप सब अच्छे होंगे। और ये देखो, इस बार मैंने एक नई रेसिपी ट्राई की थी बीन्स की। और ये है मसाला बीन्स। इसको आप बना सकते हो, ये झटपट बनने वाली है। अगर आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है उसके लिए है ये, कि बीन्स को दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा काटो और तड़का लगाओ और अपने रेगुलर मसाले डाल दो। अच्छी थी, ओके ओके थी। चेंज के लिए अच्छी है और ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े उसके लिए अच्छी है। लेकिन अगर आप इसे बारीक काट के बनाओगे तो शायद ये और अच्छी लगे। तो इसलिए आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। ओके, ये देखो। बाय, टाटा।